السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، اقرأ معهد الحافظات يشاور شاري ورسك. جماعة عليا دوم، مضمون تفسير سورة الأعراف، آية نمبر 56. ترجمة: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا. ولا تفسدوا في الأرض، فساد نہ پھیلاؤ فی الارض، زمین میں، بعد اصلاحها، اس کی اصلاح کے بعد. ودعوه، اور دعا مانگو، خوفا، اس سے، خوفا و طمعا، امید ڈرتے ہوئے اور امید کرتے ہوئے. ان رحمت اللہ، بے شک اللہ کی رحمت، قریب من المحسنین، قریب ہے نیکوکاروں سے. وہو الذی، اور وہی ذات ہے، خدا وہی ذات ہے، یرسل الریاح، جو بیچتا ہے ہواؤں کو. بشرم بین ید رحمتی، خوشخبری سناتے ہوئے اپنی رحمت سے، رحمت سے پہلے. حتی اذا اقلت، یہاں تک کہ جب وہ اٹھا لاتی ہے، صحابا ثقالا، باری بادلوں کو. سقناہ، تو ہم لے جاتے ہیں، لبلد میت، اسے کسی ویران شہر کی طرف. فانزلنا به الماء، پھر ہم اتارتے ہیں اس سے پانی. فاخرجنا، پھر پیدا کرتے ہیں، بھی اس سے، میں کل ثمرات، ہر قسم کے پل. کذالک، اسی طرح، نخرج الموتا، ہم نکالیں گے مردوں کو، لعلکم تذکرون، تاکہ تم نصیحت قبول کرو. والبلد الطیب، اور جو زمین عمدہ اور زرخیز ہے، یخرج نکالتی ہے نباتہ، اس کی پیداوار نکلتی ہے، اس کی پیداوار بھی، اذن رب ہی، اس کے اپنے رب کے حکم سے. والذی خبث، لا یخرج الا نکدا، اور جو خراب ہے، نہیں نکلتی اس سے مگر قلیل. کذالک، اسی طرح، نصرف الآیات، ہم بیان کرتے ہیں نشانیاں، لقوم، اس قوم کے لیے، یشکرون، جو شکر کرتے ہیں. تفسیر اس کی یہ ہے: ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها وادعوه خوفا وطمعا ان رحمت اللہ قریب من المحسنین. یہاں اس آیت میں ہر قسم کی فساد انگیزی سے منع فرمایا جا رہا ہے، کہ چشموں کو بند کرنا، نہروں کو توڑ پھوڑ دینا، باغات کو اکاڑ دینا، کھیتوں کو اجاڑ دینا، اور کارخانوں کو برباد کر دینا، اسی طرح تجارت و صنعت میں دھوکہ بازی کرنا، حکومت وقت کے خلاف بلا وجہ سازشیں کرنا. غرض یہ کہ ہر قسم کی تخریب کاری، جس سے ملک کی معاشی اور اقتصادی حالت خراب ہو، اس سے اقتصادی حالت متاثر ہوں، یا اس کے سیاسی استحکام کو نقصان پہنچے. اسی طرح عقائد میں، احکام شرعی میں اپنے اغراض کے لیے تحریف کرنا، غیر اسلامی عادات کو اپنانا، اسلامی تہذیب و تمدن کو چھوڑ کر غیر اسلامی تہذیب کو اختیار کرنا، یہ سب ممنوع ہے. اور یہ دونوں قسمیں قرآن کی اصلاح میں فساد فی الارض کے عنوان میں درج ہے. یہاں پر فرمایا ودعوه خوفا وطمعا، یعنی دعا مانگنے میں عجز اور نیازمندی اور ریا اور نمود سے اجتناب کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ دعا مانگنے والے پر خوف اور رجا کی کیفیت طاری ہو، یعنی خوف اور امید کی کیفیت اس پر طاری ہو. اگر ایک طرف سے اپنی کوتاہیوں اور خطاؤں کا فکر اس کو ہر وقت لاحق ہو، تو دوسری طرف اسے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آز باندھنی چاہیے، یعنی دوسری طرف اسے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہونی چاہیے. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، یہ فرما کر دست پھیلانے یعنی ہاتھ پھیلانے والوں کو یقین دلایا کہ اگر تم شکر گزار اور فرما بردار ہو، تو تمہیں خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹایا جائے گا، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنی بخشش و مغفرت سے تمہیں سرفراز فرمائیں گے. فرمایا وہو الذی یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمتہ حتی اذا اقل سحابا ثقالا سقناہ لبلد میت. یہاں پر فرماتے ہیں، یہاں اللہ تعالیٰ اپنی ربوبیت کی ایک اور شان دکھلاتے ہیں، یعنی جب خوش سالی کی وجہ سے کھیت اور باغات اپنی ساری شادابیاں اور بہاریں کو چکے ہوتے ہیں،
और गो चुके होते हैं, तो इस वक्त अल्लाह ताला की रहमत और करम माइल हो जाती हैं, और आबरे रहमत यानी बारिश ये नामालूम वादियों से निकल कर आसमान पर आबरे रहमत ये नामालूम वादियों से निकल कर आसमान पर चला जाता है और मौसलाधार बारिश बरसने लगती है, और इसके कतरों की वजह से कायनात की हर चीज़ में जान आने लगती है। ये एहसान अजीम जुतलाने के बाद फ़ौरन मुनकिरी ने कयामत को इनके फ़िक्र की कोताही पर मुतनब्बे फरमा दिया कि तुम्हें यह बहुत महाल नज़र आता है कि बहुत सालों के बाद यानी हज़ारों सालों के बाद मदफून मुर्दे यानी वो मर्दे जो दफन किए गए हों वो कैसे अपनी कब्रों से उठ खड़े होते हैं या कैसे वो अपनी कब्रों से उठ खड़े होंगे। फरमाया कि तुम हर वक्त अपनी हमारी कुदरत के करिश्मे देख रहे हो, वो कादिर वो कयूम ज़ात एक एक आन में वीरान और उजड़े हुए इलाकों को आबाद और शादाब कर देता है, तो उसके लिए क्या मुश्किल है कि वो मारने के बाद किसी मुर्दे को फिर दोबारा जिंदा कर दें। والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا। इन आयतों को अगर गौर की नज़र से देखा जाए तो मालूम होता है कि जिस तरह जिस्म की बका और नशोनुमा के लिए कुदरत ने हज़ारों सामान मुहैया फरमाए हैं, तो उसी तरह रूहानी तरक्की और इस्लाह को भी इनायत इलाही ने नज़रअंदाज नहीं किया। अगर वहाँ ठंडी हवाएं, बादल और बारिश का इंतज़ाम फरमाया है, तो यहाँ भी अपने बरगजीदा रसूलों को अपनी वही और हिदायत से सरफराज फरमा कर मबऊस फरमाया है। और जिस तरह बारिश बरसने से अच्छी ज़मीन लहलहाने लगती है और रदी ज़मीन उसमें जाड़दार जाड़ियों और तूर और सेम का इजाफा हो जाता है, तो इसी तरह नबूवत के फेज़ तरबियत से अच्छे इस्तेदाद वाले यानी अच्छे लोग फ़ायदा उठाकर अच्छे मनसब पर फायज़ हो जाते हैं, और खबस लोग इसकी बरकत से यानी खबीस फितरत के लोग इसकी बरकत से महरूम हो जाते हैं, और इनकी शरपसंदी और गंदी ज़हनियत उभर कर सामने आ जाती है। तो गोया ये आयतें बाद में आने वाले रुकू के लिए बतौर तमहीद हैं। ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيري إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم। ترجمة: لقد أرسلنا بشك हमने भेजा نوحا نوح عليه السلام को إلى قومه इसकी قوم की तरफ। فقال فرمایا نوح عليه السلام ने يا قوم اعبدوا الله اے میری قوم عبادت کرو اللہ تعالی کی मालकुम मिन इलाहिन गैरु नहीं है तुम्हारा कोई माबूद अल्लाह के सिवा इन्नी अखाफ अलैकुम बेशक मैं डरता हूँ तुम पर अजाब यौमिन अज़ीम बड़े दिन के अजाब से। फ़क़ाल अल-मलअ मिन कौमिही इसकी कौम के सरदारों ने कहा इन्ना लनराक फ़ी ज़लालिम मुबीन बेशक हम देखते हैं तुमको खुली गुमराही में। क़ाल या कौमी लैसा बी ज़लालतुन आपने फरमाया ए मेरी कौम ले सभी ज़लालतुम नहीं है मुझ में ज़रा भी गुमराही वलाकिन्नी रसूलुन लेकिन मैं रसूल हूँ मेर रब्बिल आलमीन सारे जहानों के परवरदिगार की तरफ से उबल्लिगुकुम रिसालात रब्बी पहुँचाता हूँ तुम्हें पैगामात अपने रब के व अनसहु लकुम और नसीहत करता हूँ तुम्हें व आलमू मिनल्लाहि मा ला तअलमून और मैं जानता हूँ वो जो तुम अल्लाह ताला की तरफ से माला तालमून जो तुम नहीं जानते। अव अजीब तुम अन जा अकुम जिक्र मिन रब्बिकुम अव अजीब तुम क्या तुम ताज्जुब करते हो अन जा अकुम इस पर के आई तुम्हारे पास जिक्र नसीहत मिन रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से अला रजुलिन एक आदमी के जरिए से मैं कौन जो तुम में से हैं लियुंज़िरकुम ताकि वो डराए तुम्हें वलितत्तकू और तुम परहेजगार बन जाओ वलअल्लकुम तुरहमून और ताकि तुम पर रहम किया जाए। फकज़्ज़बूहू फिर उन्होंने जुटलाया
فأنجيناه او تو ہم نے نوح علیہ السلام کو نجات دی والذین معه فی الفلک اور ان لوگوں کو جو ان کے ساتھ کشتی میں تھے واغرقنا الذین اور ہم نے غرق کر دیا ان لوگوں کو کذبوا جنہوں نے جھٹلایا بآیاتنا ہماری نشانیوں کو انہم کانوا قوما عمین بے شک وہ لوگ دل کے اندھے تھے۔ یہاں پر ابھی حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ ذکر ہوتا ہے۔ نوح علیہ السلام کا قصہ ذکر فرما رہے ہیں، یہاں پر فرماتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کی طرف بھیجے گئے۔ نوح علیہ السلام یہ آدم علیہ السلام کی آٹھویں پشت میں ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں ہے کہ آدم علیہ السلام اور نوح علیہ السلام کے درمیان 10 قرن گزرے ہیں، یعنی 10 زمانے گزرے ہیں، اور یہی مضمون طبرانی نے بھی بروایت ابی ذر رضی اللہ عنہ عن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا ہے۔ قرن عام طور پر 100 سال کو کہا جاتا ہے، اس لیے ان دونوں کے درمیان اس روایت کے مطابق 1000 سال کا عرصہ ہو گیا۔ ابن جریر نے نقل کیا ہے کہ نوح علیہ السلام کی ولادت حضرت آدم علیہ السلام کی وفات سے 826 سال بعد ہوئی، اور بتصریح قرآن یعنی قرآن کی تصریح کے مطابق ان کی عمر 950 سال ہوئی، اور آدم علیہ السلام کی عمر کے متعلق ایک حدیث میں ہے کہ 40 کم 1000 سال ہیں۔ اس طرح آدم علیہ السلام کی پیدائش سے نوح علیہ السلام کی وفات تک کل 2856 سال ہو جاتے ہیں۔ نوح علیہ السلام کا اصلی نام شاکر ہے، اور بعض روایات میں سکن اور بعض میں عبدالغفار آئے ہیں۔ اس میں اختلاف ہے کہ ان کا زمانہ حضرت ادریس علیہ السلام سے پہلے ہے یا بعد میں، تو اکثر اس کے بارے میں اکثر صحابہ کرام کا قول یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام ادریس علیہ السلام سے پہلے ہیں۔ مستدرک حاکم میں بروایت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے منقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نوح علیہ السلام کو 40 سال کی عمر میں نبوت عطا ہوئی اور طوفان کے بعد 60 سال تک زندہ رہیں۔ آیت میں لقد ارسلنا نوحا الى قومه، اس سے ثابت ہے کہ نوح علیہ السلام کی بعثت وہ نبوت صرف اپنی قوم کے لیے تھی، ساری دنیا کے لیے عام نہ تھی۔ ان کی قوم عراق میں آباد تھی، بظاہر مہذب مگر شرک میں مبتلا تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو جو دعوت دی وہ یہ تھی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، یعنی اے میری قوم تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، مجھے تم پر ایک بڑے دن کے عذاب کا خطرہ ہے۔ فقال الملأ من قومه انا لنراک فی ضلال مبین، لفظ ملا قوم کے سرداروں اور برادریوں کے چودھریوں کے لیے بولا جاتا ہے، مطلب یہ ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی اس دعوت کے جواب میں قوم کے سرداروں نے کہا کہ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کھلی گمراہی میں پڑے ہوئے ہیں، کہ ہمارے باپ داداؤں کے دین سے ہم کو نکالنا چاہتے ہیں، اور قیامت میں دوبارہ زندہ ہونے اور جزا اور سزا پانے کے خیالات یہ سب اوہام یعنی وہم ہیں۔ اس دلازار گفتگو کے جواب میں حضرت نوح علیہ السلام نے پیغمبرانہ لہجے میں جواب دیا۔ پیغمبرانہ لہجے میں حضرت نوح علیہ السلام نے ان کو جو جواب دیا تو وہ مبلغین اور مصلحین کے لیے ایک اہم تعلیم اور ہدایت ہے۔ قال یا قوم لیس بی ضلال ولکنی رسول من رب العالمین ابلغکم رسالات ربی وانصح لکم واعلم من اللہ ما لا تعلمون۔ نوح علیہ السلام نے اس کے جواب میں فرمایا، یعنی اے میری قوم مجھ میں کوئی گمراہی نہیں، مگر بات یہ ہے کہ میں تمہاری رسوم جہالت کا پابند نہیں، بلکہ میں رب العالمین کی طرف سے رسول ہوں، جو کچھ کہتا ہوں اپنے رب کی طرف سے ہی کہتا ہوں، اور میں اپنے رب کا پیغام تم لوگوں کی طرف پہنچاتا ہوں۔ جس میں تمہارا ہی بھلا ہے، اور نہ اس میں اللہ تعالیٰ کو کوئی فائدہ ہے، اور نہ میری کوئی غرض ہے۔ او عجب تم جاءکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم ولتتقوا ولعلکم ترحمون،
फिर फरमाया कि यलीद, क्या तुम्हें इस पर ताज्जुब है कि तुम्हारे रब का पैगाम तुम्हारी तरफ एक ऐसे शख्स की मार्फत आया, एक ऐसे शख्स के ज़रिए से आया जो तुम्हारे ही जिन्स का है, ताकि वो तुम्हें डराए और ताकि तुम डर जाओ और तुम पर रहम किया जाए, यानी उसके डरने से तुम मुतनबा होकर तुमको तंबीह हासिल हो और तुम मुखालफत छोड़ दो, जिसके नतीजे में तुम पर रहमत नाजिल हो। فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا। नूह अलैहिस्सलाम ने, यहाँ से फरमाते हैं, नूह अलैहिस्सलाम की ज़ालिम कौम ने इनकी नसीहत और खैरख्वाही की कोई परवाह ना की और बराबर अपनी तकज़ीब पर जमा रहे, जिसका नतीजा ये हुआ कि हमने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और उनके साथियों को एक किश्ती में सवार करके तूफ़ान से निजात दे दी, और जिन लोगों ने हमारी आयात को झुटला दिया इनको गर्क कर दिया, बेशक ये लोग अंधे हो रहे थे। وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله وإلى عاد ترجمة وإلى عاد اور قوم عاد کی طرف أخاهم ان کے بھائی هودا هود علیہ السلام کو بھیجا قال فرمایا يا قوم اعبدوا الله اے قوم اللہ تعالی کی عبادت کرو ما لكم من إله غيره نہیں ہے تم لوگوں کے لیے اس کے علاوہ کوئی دوسرا الہ افلا تتقون کیا تم لوگ نہیں ڈرتے قال الملأ الذين कहा सरदारों ने अल्लदीना उन लोगों ने कफरू जो काफिर थे मैं कौम ही इनके कौम से इन्ना लनरौ का बेशक हम देखते हैं तुझको फ़ी सफाहतिन नादानी में व इन्ना लनज़ुन्नु का और बेशक हम गुमान करते हैं तुझ पर मिनल काज़िबीन झूठों का क़ाल या कौम इले सभी सफाहतुन फरमाया या कौम ए मेरी कौम ले सभी सफाहतुन मुझ में नादानी नहीं वलाकिन्नी रसूलुन लेकिन मैं रसूल हूँ रब्बिल आलमीन अपने रब की तरफ से। यहाँ पर कौमियात का जिक्र होता है। आद असल में एक शख्स का नाम है जो नूह अलैहिस्सलाम की पांचवीं नस्ल और उनके बेटे साम की औलाद में से हैं। फिर इस शख्स की औलाद और पूरी कौम आद के ये पूरी कौम ये आद के नाम से मशहूर हो गई। कुरान में आद के साथ कई लफ्ज़ आदि उला और कई एरा मजातिल अयमाद भी आया है, जिससे मालूम होता है कि कौम आद को एरम भी कहा जाता है और आदि उला के मुकाबले में कोई आदिसानिया भी है। इसकी तहकीक में मुफस्सिरीन के मुख्तलिफ अक़वाल हैं। ज़्यादा मशहूर ये है कि आद के दादा का नाम एरम है। इसके एक बेटे यानी औस के औलाद में आद है, ये आदि उला कहलाता है, और दूसरे बेटे जसू का बेटा समूद है, ये आदिसानी कहलाता है। तो इस तहकीक का हासिल ये है कि आद और समूद दोनों इरम की दो शाखें हैं, एक शाख को आदि उला और दूसरी को समूद या आदिसानिया भी कहा जाता है, और लफ्ज़ इरम आद और समूद दोनों के लिए मुश्तरक हैं। बाज़ मुफस्सिरीन ने फरमाया कि कौम आद पर जिस वक़्त अजाब आया तो इनका एक वफ्द मक्का मुअज़्ज़मा गया हुआ था, वो अजाब से महफूज रहा, उसको आदि उखरा कहा जाता है। हूद अलैहिस्सलाम एक नबी का नाम है। ये भी नूह अलैहिस्सलाम की पांचवीं नस्ल और साम की औलाद में है। कौम आद और हूद अलैहिस्सलाम का नसब नामा चौथी पुश्त में साम पर जमा होता है, इसलिए हूद अलैहिस्सलाम आद के नसबी भाई हैं, इसलिए अखाहुम हूदा फरमाया गया। कौम आद के 13 खानदान थे। अम्मान से लेकर हदर मौत और यमन तक इनकी बस्तियां आबाद थी। इनकी ज़मीनें बड़ी सरसब्ज और शादाब थी और हर किस्म के बाग़ात थे। यहाँ से फरमाती हैं वइला आदिन अखाहुम हूदा, यानी हमने कुम्यात की तरफ उनके भाई हूद अलैहिस्सलाम को हिदायत के लिए भेजा, तो उन्होंने फरमाया ए मेरी कौम, तुम सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, क्या तुम डरते नहीं। कुम्यात से पहले हजरत पहले कुम्यात से पहले कौम नूह अलैहिस्सलाम का अजाब अजीम
अभी तक लोगों के जहनों से गायब ना हुआ था, इसलिए हजरत हूद अलैहिस्सलाम को अजाब की शिद्दत व अजमत बयान करने की ज़रूरत ना थी, सिर्फ इतना फरमाना काफ़ी समझा कि क्या तुम अल्लाह के अजाब से नहीं डरते। फिर फरमाया, قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك فيه سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين, यानी कौम के सरदारों ने कहा कि हम आपको बेवकूफ़ी में मुबतला देखते हैं, यानी आप बेवकूफ़ हैं और हमारा गुमान ये है कि आप झूठ बोलने वालों में से हैं। ऐसा मुआरजा गोया कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के साथ पेश आया था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने जब अपनी कौम को दावत दी तौहीद की, तो कौम ने उनका तौहीद से इनकार करके उनसे कहा कि आपको हम गुमराही में मुबतला देखते हैं। قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكن رسول من رب العالمين, तो यहाँ पर भी हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने वही जवाब दिया जिस तरह जवाब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने दिया था कि मुझ में कोई नादानी नहीं, यानी मैं नादान नहीं हूँ, बल्कि मैं तुम लोगों को अपने रब के पैगाम पहुँचाता हूँ। वह अना लकुम नासिहुन अमीन, और मैं तुम लोगों के लिए नासे नसीहत करने वाला अमीन और अमानतदार हूँ। फिर फरमाया, अवाजिब तुम जाकुम जिक्र मिन रब्बिकुम अला रजुलिम मिनकुम लियुनज़िरकुम वज़कुरु इज़ जअलकुम खुलफा मिन बाद कौम नूह वज़ादकुम फिल खल्क बसा। तर्जुमा, अवाजिब तुम, क्या तुम ताज्जुब करते हो, आन जाकुम कि आई तुम्हारे पास ज़िक्र नसीहत में रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से अला रजुलिन एक आदमी के ज़रिए मियाकुम जो तुम में से था लियुनज़िरकुम ताकि वो डराए तुमको अज़ाब इलाही से वज़कुरु और याद करो इस जालकुम जबकि इसने बनाया तुम्हें खुलफा खलीफा मिन बाद कौम नूह नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाद वज़ादकुम और बढ़ा दिया तुम्हें फिल खल्क़ी जिस्मानी लिहाज से बस्तह क़द्र क़ामत में कद वो क़ामत में फ़ज़कुरु अल्लाह तो याद करो अल्लाह ताला की नेमतों के ओ लअल्लकुम तुफ्लिहून शायद कि तुम कामयाब हो जाओ। क़ालू तो कहा इन्होंने अजितना क्या तुम लाए क्या तुम इसलिए आए हो हमारे पास लिनअबुदल्लाह कि हम इबादत करें वहदहु अल्लाह ताला की एक अल्लाह ताला की व नज़रा और हम छोड़ दें मा कान याबुदु आबाउना कि जिनकी इबादत किया करते थे हमारे आबाओ अजदाद फ़ातना तो बस ले आओ बेमा तईदना वो जो जिसका तुमने हमसे वादा किया है इन को तमिन स्वादिकीन अगर तुम सच्चे हो। قال هود عليه السلام ने फरमाया قد وقام वाजिब हो गए तहकी के साथ अलैकुम तुम लोगों पर मे रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से रिजसुन अजाब व गज़बुन और गज़ब अतुजादिलूननी क्या तुम मुझसे झगड़ते हो फ़ी असमाइन उन नामों के बारे में समय तुमूहा जो तुम लोगों ने रख लिए हैं व आबाउकुम समय तुमूहा अंतुम तुम लोगों ने रखे हैं व आबाउकुम मा नज़ल्लल्लाहु और जो तुम्हारे बाप दादा ने रखे मा नज़ल्लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान और नहीं उतारी अल्लाह ताला ने इसके लिए कोई दलील फ़ंतज़िरु बस तुम लोग इंतज़ार करो इन्नी माकुम मिनल मुंतज़िरीन मैं भी तुम लोगों के साथ इंतज़ार करने वाला हूँ फ़ांजे ना हूँ हम तो फिर हमने निजात दी हूद अलैहिस्सलाम को वल्लज़ीन और उन लोगों को माहू जो उसके साथ थे बेरहमतिन अपनी ख़ास रहमत से मिन्ना अपनी तरफ से वक़तअना और हमने काट दी दाबिरल्लज़ीना जड़े उन लोगों की कज़बू जिन्होंने तकज़ीब की जिन्होंने झुठलाया बे आयातिना हमारी आयतों को वमा कानू मुमिनीन और वो ईमान लाने वाले नहीं थे। यहाँ पर फरमाया वाजिब तुम अंजाकुम ज़िक्र मिन रब्बिकुम अला रजुलिन मिनकुम लियुनज़िरकुम यहाँ पर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि क्या तुम लोगों को ताज्जुब है कि तुम लोगों के पास एक आदमी के ज़रिए से अल्लाह की तरफ से तुम लोगों के पास एक नसीहत करने वाला आदमी आया है ताकि वो तुम लोगों को डराए और तुम लोगों को ये याद दिलाना चाहता है कि तुम लोगों को अल्लाह ताला ने इस ज़मीन में खलीफा बनाया नूह अलैहिस्सलाम की कौम के बाद और तुम लोगों को
जिस्मानी लिहाज से भी ताकत दी गई और कद वकामत के लिहाज से भी ताकत दी गई। फ़ज़कुरु अला अल्लाही लअल्लकुम तुफ्लिहून, यहाँ पर फरमाया कि याद करो अल्लाह ताला की नेमतों को ताकि तुम लोग कामयाब हो जाओ। क़ालू अजअतना लिनअबुदा नअबुदल्लाह वहदहू व नज़र मा काना यअबुदु वज़कुरु इज़ जअलकुम खुलफ़ा मिन बादि क़ौमि नूहिन, यानी इस बात को याद करो कि अल्लाह ताला ने तुमको क़ौमि नूह के बाद ज़मीन का मालिक वो मुतसरिफ़ बनाया और डील और डोल में तुमको फैलाव भी ज़्यादा दिया। इसकी नेमतों को याद करो तो तुम्हारा भला होगा। मगर इस सरकश और बदमस्त कौम ने एक ना सुनी और वही जवाब दिया जो आम तौर पर गुमराह लोग दिया करते हैं कि क्या तुम ये चाहते हो कि हम से हमारे बाप दादा का मजहब छुड़ा दो और सारे बुतों को छोड़कर हम सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करने लगे? ये तो हमसे नहीं होगा। आप जिस अजाब की धमकी हमें दे रहे हैं इस अजाब को बुला लाओ अगर तुम सच्चे हो। तो यहाँ पर हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان। यहाँ पर इसका जवाब ये दिया जा रहा है कि हूद अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि जब तुम्हारी सरकशी और बेहोशी की ये हालत है तो अब तुम पर खुदा अल्लाह ताला का गज़ब और अजाब ही आएगा। तुम भी इंतज़ार करो, हम भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करते हैं। कौम के इस जवाब पर अजाब आने की खबर तो दे दी लेकिन पैगंबराना शफकत और नसीहत ने फिर भी मजबूर किया कि इस कलाम के दौरान में ये भी फरमा दिया कि अफसोस है तुमने और तुम्हारे बाप दादों ने बेअक़ल बेजान चीज़ों को अपना माबूद समझा है जिनके माबूद होने पर ना तो कोई दलील है, ना कोई दलील अकली है और ना कोई दलील नकली, और फिर तुम इनकी इबादत में ऐसे पुख्ता हो गए हो कि इनकी हिमायत में मुझसे झगड़ा कर रहे हो। फिर फरमाया फ़ाजेना हुवल्लज़ीन मअहु बिरहमतिन मिन्ना वक़तअना दाबिरल्लज़ीन कज़्ज़बू बिआयातिना वमा कानू मुमिनीन। आखिरी आयत में इरशाद होता है कि हज़रत हूद अलैहिस्सलाम की सारी जद्दोजहद और आद कौम की सरकशी का आखिरी अंजाम ये हुआ कि हमने हूद अलैहिस्सलाम को और इनके लोगों उन लोगों को जो ईमान लाए थे अजाब से महफूज रखा और झुटलाने वालों की जड़ें काट दी, यानी इन पर अल्लाह का अजाब आ गया। उन पर अल्लाह का अजाब इस सूरत में आया कि इनको एक उनको आसमान की तरफ उठाया गया और आसमान से नीचे की तरफ पलट कर वापस इनको गिरा दिया गया। तो इस किस्सा में गाफिल इंसानों के लिए अल्लाह ताला की याद और इताअत में लग जाने की हिदायत और ख़िलाफ़ वर्जी करने वालों के लिए इबरत का सामान है और मुबल्लिगीन और मुसलिहीन के लिए पैगंबराना तरीक़े तबलीग और इस्लाह की तालीम दी गई है। सदक़ल्लाहु अज़ीम वाख़िर दावाना अन अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सबक अच्छी तरीके से याद करो, आगे दो रुकू का मुताला करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि।